आप सभी स्टूडेंट जो आरकेसी नवादा के टाइपिंग टेस्ट प्लेटफॉर्म पे डीआरडीओ के टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे थे, आपका टेस्ट का समय आ गया है, आपका इम्तिहान का समय आ चुका है। तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को अग्रिम बधाई देता हूँ कि जो स्टूडेंट अपना बेस्ट यहाँ दे के जा रहे हैं उनका वहाँ बेस्ट होगा, ये एकदम श्योर रहना, क्योंकि कोशिश बेकार नहीं जाता किसी का भी, और आपका कोशिश ही आपको कामयाबी पे लेके जाएगा। और ऐसे बहुत एग्जाम्पल हैं हमारे पास, जो कि एनडीबीसी हो, चाहे एसएससी हो, सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, जीडीसी हो, मतलब बहुत तरह के एग्ज़ाम है जिस पर कि आरकेसी का सपोर्ट बहुत ही यादगार रहा है स्टूडेंट को बीच में, और अच्छा भी रहा है। और ये डीआरडीओ का टाइपिंग टेस्ट का जो परफॉर्मेंस है, यही आपका एग्जामिनेशन हॉल में भी निकलेगा, क्योंकि आप लोगों ने जो एक्चुअल स्पेशल टेस्ट दिया टाइम के साथ, तो जिन्होंने भी अपने टाइम को कंट्रोल करके टाइम जो बताया गया उसके हिसाब से अगर दिए हैं, और अगर आपका परफॉर्मेंस इसमें आज के डेट में अच्छा आया था, तो आप एकदम श्योर रहना कि आपका एग्जामिनेशन हॉल में अच्छा जाएगा। ठीक है, कुछ चीज़ें हैं जो आपको एग्जामिनेशन हॉल में पहले ही देख लेना है, ध्यान से सुन लो, क्योंकि बाद में ये मौका मिलेगा नहीं। कि आप जब सेंटर पे जाओगे तो कीबोर्ड वगैरह को चेक कर लेना डेमो के दौरान में, आपको टाइम देंगे कि आप सब चीज़ चेक कर लीजिए। अगर सब चीज़ सही है तो एकदम आराम से करना है, किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, तो अब हम लोग शुरू करते हैं जो आप लोगों ने टेस्ट परफॉर्म दिया है और क्या आपका एग्जामिनेशन हॉल में होगा, उसके आधार पे मैं स्टार्ट करता हूँ। और ये जो लिस्ट है ये अल्फ़ाबेटिकल है, ए टू जेड के रूप में। ए से स्टार्ट हो रहा है, नाम पे इंडेक्स है, और ये जेड तक जाएगा। तो जिनका जो नाम का इंडेक्सिंग पे होगा उसके हिसाब से आपका इस रिजल्ट में वीडियो में मैं आपके बारे में बोलूँगा, और आप इसको ध्यान से सुनना। ठीक है, कि आपके लिए मैं क्या बोल रहा हूँ, कैसा परफॉर्म आपका जाएगा, और आपको अपना बेस्ट दे के निकलना है, ये बिड करना है हमारे साथ। ठीक है, बिड कैसे करना है, तो या तो कमेंट में लिखना है कि यस सर आई एम रेडी फॉर एक्चुअल टेस्ट इन एग्जामिनेशन हॉल, और हो सके तो एक लाइक भी कर देना, ताकि ये लगे कि आपका मेहनत और हमारा मेहनत दिख रहा है, हार्ट बीट की तरह झलकना चाहिए, और आपको अपना बेस्ट दे के निकलना है। इसी के साथ मैं स्टार्ट करता हूँ स्टूडेंट के एनालिसिस के साथ। ये है पहला अभिषेक झा फ्रॉम दिल्ली। इन्होंने कल का टेस्ट नहीं दिया है, आज का टेस्ट इन्होंने दिया था। मैंने कल भी स्पेशल टेस्ट लिया था और आज भी लिया था। तो एक्चुअल टेस्ट जो आज का स्पेशल हुआ है, इसमें आपका जो परफॉर्मेंस है 2256 स्टॉक्स है, और एक में 2203 स्टॉक्स है। आपका 451 वर्ड हुआ और एक में 441 वर्ड हुआ। इरर भी आपका 14 है और 9 है। ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है बहुत बढ़िया है, और इग्नोरेबल इरर जो आपका है वो 45 और 44 है, पर एक्चुअल इरर आपका 0 हो गया। तो जो परफॉर्मेंस है आपका 45.12 और 44.06, तो आपको कोई भी रोकने वाला नहीं है, आपका बढ़िया से बढ़िया वहाँ होने वाला है। इसलिए धैर्यपूर्वक दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, बेस्ट ऑफ लक। अजीत यादव फ्रॉम प्रयागराज, 1944 स्टॉक्स, 389 वर्ड, 17 इरर हुआ था, 39 इरर डीआरडीओ के द्वारा माफ किया गया, 0 इरर है आपका, और 38.88 के स्पीड से आप आराम से कवर कर जाएंगे। ठीक है, और आपने कल का डेट का दिया था, आज के डेट में नहीं दिया, हो सकता है कि आप एग्जामिनेशन हॉल के लिए निकल चुके हों। तो अपना बेस्ट देकर निकलना अजीत यादव, और धैर्यपूर्वक टेस्ट को देना, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। 4 नंबर पे है अखिल फ्रॉम कल्याण, 1505 स्टॉक्स है, 301 वर्ड। मुश्किल है भाई, क्योंकि आप जब इस स्पेशल टेस्ट में अपने आप को कवर नहीं कर सकते हैं तो वहाँ पर तो प्रेशर रहेगा, बहुत तरह की बातें रहेंगी, तो बहुत मुश्किल है। पर अगर आप जा रहे हो देने तो एक कोशिश करना ज़रूर, कोशिश ये करना कि आपका नहीं होने वाला है, और उस नहीं होने वाले में अपना पूरा ताकत लगा के देना, हो सकता है आपका काम बन जाए। ठीक है, ये सोच के नहीं जाना कि मेरा हो जाएगा, ये सोच के जाना कि मेरा नहीं होगा, अपना बेस्ट दे के प्रयास करना। अब आइए, हमारा दूसरा अखिल कल्याणी है, आपका स्टॉक्स कम है, कोशिश करना भाई, मैं गारंटी आपका नहीं बोलता, कोशिश कीजिएगा। अब है अमन कौशिक फ्रॉम सोनीपत, इन्होंने कल का टेस्ट दिया था, 9901 और 9898, दोनों में परफॉर्मेंस ओवरऑल बहुत अच्छा रहा है। 2002 स्टॉक्स, 9 इरर, 40.04, और एक में 2074 स्टॉक्स, 415 वर्ड, 14 इरर, इग्नोरेबल 41,
और एक्चुअल ईयर आपका 0, तो 41 के स्पीड से। तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है आपका अमन कौशिक बहुत बढ़िया है। धैर्यपूर्वक टेस्ट देना, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, एकदम आराम से आपका निकलेगा। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। आनंद कुमार फ्रॉम मुंगेर, 2020 स्टॉक से आपका 404 बर्ड, 14 इरर, इग्नोर इरर 40 और एक्चुअल इरर आपका हो गया 0। तो 40.04 के स्पीड से आप जब मार रहे हैं तो आपका एग्जामिनेशन हॉल में भी बहुत अच्छा जाएगा। धैर्यपूर्वक दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। ये है आपके अंकित कुमार सिंह फ्रॉम चर्च रोड, मे भी मुंबई हो, चर्च रोड उधर का नाम ही है। और आपका स्टॉक्स जो है आपने 2194 और 2241 स्टॉक्स दिया है आपने। 439 बर्ड था और 448 बर्ड था। इरर भी आपका बहुत मेंटेन किया हुआ है, 4 इरर और 8 इरर, ये बहुत बढ़िया है और आपका बढ़िया जाएगा भी। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी अंकित कुमार सिंह, कोई दिक्कत नहीं होगा, धैर्यपूर्वक टेस्ट दीजिएगा, एकदम बढ़िया जाएगा। अर्जुन के फ्रॉम त्रिशूर, आपने कल का टेस्ट दिया था और 284 स्टॉक्स था, 8 हीरर, 41.68 का स्पीड। उसका फिर 32 स्टॉक्स, 406 बर्ड, 9 हीरर, इग्नोरेबल करके 0 हीरर एक्चुअल हुआ, 40.64 का स्पीड। तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है अर्जुन आपका बहुत ही बढ़िया है और बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। धैर्यपूर्वक टेस्ट दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। अब आइए फ्रॉम ये आज भी आपने टेस्ट दिया था, आज का भी परफॉर्मेंस आपका ओवरऑल बहुत अच्छा है। और आज का जो 9917 था थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग पैसेज था और परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है। बेस्ट ऑफ लक। अर्पित वर्मा फ्रॉम बाराबंकी, आपने कल का टेस्ट दिया था और दोनों टेस्ट में जो आपका परफॉर्मेंस है 12 ईयर और 8 ईयर का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है और बहुत अच्छे से टेस्ट दीजिएगा और धैर्यपूर्वक दीजिएगा, कोई हड़बड़ाहट नहीं, अकबकाहट नहीं, एकदम आराम से देना है, आपका बेस्ट जाएगा। बेस्ट ऑफ लक। अरविंद कुमार फ्रॉम कानपुर, 1871 स्टॉक्स, 19 ईयर, 37.42 स्पीड के साथ आपने मारा है, बहुत अच्छा है और आराम से हो जाएगा। दूसरा भी आपने टेस्ट दिया था, उसमें भी 1983 स्टॉक्स, मतलब कि स्टॉक्स आपका मेंटेन है, ईयर भी मेंटेन है और स्पीड भी मेंटेन है, जितना जरूरत है उससे कहीं ज़्यादा जा रहा है, इसलिए बेस्ट ऑफ लक। असगर खान फ्रॉम जौनपुर, इतने कम स्पीड में काम नहीं बनेगा। एक में आपने दिया तो मे भी स्किप कर दिया, दूसरा आपने दिया 1615 स्टॉक्स है 32 की स्पीड से। हो सकता है कि वहाँ पर अगर आप ताकत लगा के दें तो काम बन भी सकता है, गारंटी नहीं है कि हो जाए, पर एक कोशिश जरूर करना कि ना होके भी करने का प्रयास करना, कोशिश में कमी मत करना और ये श्योर रहना कि हमारा नहीं होगा और पूरा ताकत लगा के टेस्ट देना है। लक बाई चांस कोई नहीं जानता है। हमारे पास 26-27 मारने वाला भी एसएससी में टाइपिंग पास हुआ था, तो अपना बेस्ट दे के निकलने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है असगर? ओके। बिट्टू कुमार फ्रॉम खगड़िया, 2018 स्टॉक्स है, 8 हीरर है, एकदम हीरर मेंटेन करके चल रहे हैं, बहुत बढ़िया है और 40.36 के स्पीड से आपने टेस्ट का रिजल्ट भी निकाला है। ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। बेस्ट ऑफ लक बिट्टू कुमार। ओके। उसके बाद आपने 9898 भी दिया था, उस टेस्ट को आपने स्किप किया, वर्ड लेफ्ट किया। ऐसा प्रॉब्लम एग्जामिनेशन हॉल में भी हो सकता है कि आपसे सडनली कुछ हो, तो उसके लिए इन्विजिलेटर को बोलना है ऐसा परफॉर्म किसी भी कीमत पर नहीं हो कि एक में बढ़िया और एक में गड़बड़, बहुत बेहतरीन तरीके से देने का प्रयास कीजिएगा। चितरंजन भारती फ्रॉम गया, 2147 स्टॉक्स, 18 ईयर मेंटेन किए हुए हैं 42 स्पीड से, बहुत बढ़िया। 2177 स्टॉक्स, 18 ईयर एकदम बढ़िया है 43.54 के स्पीड से। उसके बाद आज भी आपने टेस्ट दिया है 2224 स्टॉक्स, बहुत बढ़िया, और 12 ईयर और 44.48 के स्पीड से आपने जो परफॉर्मेंस दिया है बहुत ही अच्छा है और आपने चारों टेस्ट मारा, गुड, बहुत बेहतरीन। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। दानिश जावेद फ्रॉम इस्लामपुर, 2151 स्टॉक्स है और 8 ईयर है, ईयर मेंटेन है और स्पीड भी बहुत अच्छा आपका निकाल के आया है, एकदम पास होगा, कोई नहीं रोकने वाला है। बेस्ट ऑफ लक। देवेंद्र फ्रॉम गोहाना, 2668 स्टॉक्स, 534 बर्ड, 3 ईयर, 53 के स्पीड से स्पीड बना है और ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। दूसरे टेस्ट में आपने 1971 किया था, ओवरऑल परफॉर्मेंस सही है, प्रयास कीजिएगा अपना बेस्ट देने का, आपका बेस्ट होगा। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। हरीश कांत फ्रॉम दिल्ली, 2107 स्टॉक्स, 421 वर्ड, 22 ईयर आपने किया है, थोड़ा सा ईयर को कंट्रोल करना भाई, काम हो जाएगा आपका, ठीक है। 42 के स्पीड से बहुत बढ़िया। हर्ष कांत फ्रॉम दिल्ली, 2245 स्टॉक्स, 449 वर्ड, 37 ईयर, इग्नोर करके 100 ईयर 0 बना, 44 के स्पीड से आपने बहुत ही बढ़िया किया है
बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। इंद्रजीत फ्रॉम आजमगढ़ 15 से 61 स्टॉक्स, बहुत मुश्किल है भाई, ईरर का रेशियो बहुत ज़्यादा गया है और जो परफॉर्मेंस है इस पर बहुत ही मुश्किल है। आपको और पहले से हमसे जुड़ना चाहिए था और अपना प्रयास करना चाहिए था। स्पीड कम है, एक्यूरेसी भी डल है, बहुत मुश्किल है। कोशिश कर जा रहे हैं तो कोशिश कीजिएगा, गारंटी नहीं है। प्रयास करना अपना बेस्ट देने का, पूरा ताकत लगा के मारना, क्योंकि आप स्टॉक सी टच नहीं कर पा रहे तो फिर रिजल्ट कैसे बनेगा। जितेंद्र कुमार फ्रॉम मथुरा 1911 स्टॉक्स 32 ईरर है, थोड़ा सा ईरर भाई ज़्यादा हो रहा है, उसको मेंटेन कीजिएगा, ठीक है। हम 1750 मारेंगे, अगर 8 गलती भी है तो हम पास कर जाएंगे, पर अगर 1749 मारे, 1740 मारे तो दिक्कत है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है, ईरर को कंट्रोल करके मारिएगा, एकदम बढ़िया जाएगा। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। कृपा शंकर 9901 में आपने दिया, 9917 भी दिया, 9914 भी दिया। परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है, 2400 से ऊपर का स्टॉक्स कवर कर रहे हैं और ईरर भी बहुत मेंटेन है, 10 ईरर, 2 ईरर, 11 ईरर। ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन है, एकदम धैर्यपूर्वक दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, आपका बेस्ट होगा। बेस्ट ऑफ लक। कुमार गौरव फ्रॉम पटना 2016 स्टॉक्स 403 वर्ड, 10 ईरर, ओवरऑल ईरर एक्चुअल 0 हुआ। 40 की स्पीड से आपने अच्छा परफॉर्मेंस किया है और आज भी आपने दिया था और ओवरऑल परफॉर्मेंस तीनों में अच्छा है आपका। ईरर भी बहुत बढ़िया कंट्रोल में है, एकदम बढ़िया से होगा कुमार गौरव, कोई दिक्कत नहीं होगा। बेस्ट ऑफ लक। मंजीत फ्रॉम नोआन 2331 स्टॉक्स 446 वर्ड, 32 ईरर। स्टॉक्स बहुत ज़्यादा हो रहा है पर ईरर भी साथ में चल रहा है। हमारा बेस्ट सलाह होगा कि ईरर को कंट्रोल करके चलना। हम 2000 स्टॉक्स ही मारेंगे और 5-6 ईरर करेंगे, हमारा काम बन जाएगा, क्योंकि ज़्यादा तेज़ भी मारना बहादुरी नहीं है। ऐसा मारिए कि स्पीड, एक्यूरेसी सब मेंटेन होके चले। ओके मंजीत, बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। मोहम्मद दी समीन मथुरा 2409 स्टॉक्स 482 वर्ड, 53 ईरर। ठीक है, स्पीड है पर इतना ज़्यादा ईरर करके एग्जामिनेशन हॉल में गड़बड़ भी हो सकता है, इसलिए ईरर पे कंट्रोल कीजिएगा। बेस्ट सलाह दे रहा हूँ, ईरर को कंट्रोल करके चलना। ओके, बहुत बढ़िया जाएगा। मोहित फ्रॉम अटेली 2275 स्टॉक्स 23 ईरर, ओवरऑल परफॉर्मेंस 45, बहुत बढ़िया। उसके बाद आपने एक टेस्ट दिया आज का 2039 स्टॉक्स 0 ईरर, 99 से 14 टेस्ट आईडी में भी 0 ईरर। तो ये बहुत बेहतरीन है कि आप बहुत मेंटेन करके चल रहे हैं और आज का बेस्ट भी आपने दिया है। सो हमारी तरफ से आपका बेस्ट ऑफ लक है, अपना बेस्ट दे के निकलना। ओके, ये है MS फ्रॉम सिटी रोड। ओवरऑल परफॉर्मेंस एकदम बॉर्डर पे है, पर अगर ये परफॉर्मेंस एग्जामिनेशन हॉल में निकल गया तो कोई रोकने वाला नहीं है, क्योंकि आप बॉर्डर लाइन से अपना सिलेक्शन लेने वाले हैं। आपका परफॉर्मेंस जो है बहुत अच्छा चल रहा है, मतलब कि आप इस स्पेशल टेस्ट को अगर एक्चुअल टाइम पे दिए हैं तो कोई भी रोकने वाला नहीं है आपको। आपका बेस्ट होगा और आपका बेस्ट निकलेगा भी। तो यही परफॉर्मेंस आपको एग्जामिनेशन हॉल में निकालना है, यही मैंने बोला था और यही करने के लिए भी मैंने सबको बोला है कि अपना बेस्ट देने का प्रयास करना है। हम ज़्यादा तेज मार के भी नहीं निकलने, कोई फायदा नहीं है, क्योंकि आपका ये क्वालिफाइंग नेचर टाइपिंग टेस्ट है, पर ऐसा करना है कि मैं क्वालिफाई कर जाऊँ। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, हमारी तरफ से आपका बेस्ट ऑफ लक है, बहुत बढ़िया। अब है मुकुल कुमार फ्रॉम पटना 1965 स्टॉक्स 24 ईरर, 39 का स्पीड है। 1931 स्टॉक्स 13 ईरर, 38 का स्पीड है। परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है और बहुत बढ़िया है। देखिए ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत अच्छा जा रहा है और अच्छे से हो भी जाएगा। धैर्यपूर्वक टेस्ट दीजिएगा मुकुल, कोई दिक्कत नहीं होगा। नेहा फ्रॉम झांसी 2811 स्टॉक्स 0 ईरर, बेस्ट ऑफ लक, बहुत बढ़िया। 2655 स्टॉक्स 2 ईरर, बहुत बढ़िया। परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, ईरर भी बहुत मेंटेन किए हुए हैं और अपना बेस्ट देने का आपने प्रयास भी किया है, बहुत अच्छा। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। अब आइए हमारे अगले कैंडिडेट हैं नीलेश फ्रॉम नॉर्थ वेस्ट दिल्ली 1911 स्टॉक्स 0 ईरर, बहुत बढ़िया, बेस्ट ऑफ लक। 1906 स्टॉक्स 0 ईरर, बेस्ट ऑफ लक। 2150 स्टॉक्स 0 ईरर, बहुत बढ़िया। पर देखिए एक टेस्ट आपका जो है 1197 स्टॉक्स पे आकर रुक गया, तो ऐसा परफॉर्मेंस अगर आपने किसी भी कीमत पे नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो मेरा 0 ईयर चल रहा है और हमारे 1197 स्टॉक क्यों हो गया, इसको आपको देखना होगा और धैर्यपूर्वक दीजिएगा, हड़बड़ाइएगा नहीं, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में हड़बड़ाने के समय अगर कुछ
हड़बड़ा गए तो एग्जामिनेशन हॉल भी आपका गड़बड़ हो जाएगा। कहावत है, हड़बड़ का काम गड़बड़। ठीक है, ये पुराना कहावत है, पुराना कहावत गलत नहीं होता है। आज तक का हिस्ट्री है कि वो कोई न कोई पॉइंट देके ही वो कहावत बनते थे। तो बस मेरा बेस्ट सलाह है, आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, अपना बेस्ट दे के निकलिएगा। नीलेश, बेस्ट ऑफ लक। अबे ये निपेन कुमार साव फ्रॉम आसनसोल, 1760 स्ट्रोक्स, 21 ईरर और 35 का स्पीड आपने निकाला है। बस यही एग्जामिनेशन हॉल में दे के निकल जाना, आपका टाइपिंग हो जाएगा। 1750 एनी हाउ ओवर जाइएगा, नीचे कोई भी मत रहना। स्ट्रोक 1750 के नीचे रहना खतरे से खाली नहीं है। ठीक है, पारस फ्रॉम भिवानी हरियाणा, 2746 स्ट्रोक्स, 6 सीरियर, बहुत बेहतरीन। फिर 2678 स्ट्रोक्स, 6 सीरियर, बहुत बेहतरीन है और बहुत अच्छा, फर्स्ट क्लास। अब आइए परमजीत अटेली, हमारा बेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं ये हमारे साइड पे, मैं इनको बराबर देख रहा हूँ और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। आज का बेस्ट भी आपका है, कल का भी बेस्ट था, 0 एरर के साथ है और 70 के स्पीड से। बेस्ट ऑफ लक, अपना बेस्ट दे के निकलना और आशा है कि कोई रोकने वाला नहीं है आपको। आपने आज का टेस्ट भी दोनों दिया है और बस यही एक ध्यान रखना है कि एक टेस्ट है आपका 99-17 जिसमें 63 एरर हो गया। 63 एरर का मतलब क्या हुआ कि हो सकता है कि आपने कोई लाइन को स्किप किया, कुछ ना कुछ तो किया जो 63 एरर आ गया। तो मेरे को कहना है कि भाई ऐसा काम मत करना। मेरा बेस्ट सलाह आपको है कि तेज मार के बहादुरी नहीं दिखाना है। हम 2500 स्टॉक्स ही मारेंगे और 5 एरर करेंगे, हमारा काम बन जाएगा। ठीक है, बस मेरा बेस्ट सलाह है आपको प्रेमजीत कि आप एरर को कंट्रोल करके चलना, इतना ज़्यादा एरर नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये स्पेशल टेस्ट बनाने का और करवाने का सेंस ही यही है कि किसी भी कीमत पे ऐसा परफॉर्मेंस नहीं देना है। ठीक है, स्पीड आपका अच्छा है तो ओवरऑल आपका काम हो रहा है, इसलिए कि आपने जितना स्टॉक्स मारा है उतना में जो एरर है उतना आपका इग्नोर किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। तो ये बहुत ही बेहतरीन है कि आपका परफॉर्मेंस आपके लिए काम करेगा। ओके, सो आरकेसी की तरफ से आपको बेस्ट ऑफ लक है। पूजा यादव फ्रॉम रेवाड़ी, 2121 स्टॉक्स, 6 एरर, परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है। 42 के स्पीड से मारा है और कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद आपने एक टेस्ट और दिया था, 2395 स्टॉक्स, 29 एरर, परफॉर्मेंस 47 का स्पीड से नेट रिजल्ट बना। परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं होगा, अपना बेस्ट देकर निकलना। ओके, बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। पोसाना फ्रॉम विशाखापट्टनम, यू कवर हेयर 1806 स्टॉक्स, 16 एरर एंड 36 एरर आपको रिवेट किया गया एंड 36.12 के स्पीड से आपने अचीव किया अपने नेट स्पीड को। और एक टेस्ट आपका था 1766, 15 एरर, इग्नोरेबल एरर 35, एक्चुअल एरर 0 और एक्टिव स्पीड 35.32। ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन है और बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी पोसाना। ओके, फिर है प्रशांत हेमडे फ्रॉम भोपाल, आपने 2 टेस्ट दिया था कल का और दोनों टेस्ट में आपका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा था। 2151 स्टॉक्स, 25 एरर, 43 का स्पीड। वो एक था आपने 2053 स्टॉक्स, 4 एरर, इग्नोरेबल 41, एक्चुअल एरर 0, 41 के स्पीड से। परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है प्रशांत और आराम से हो जाएगा, धैर्यपूर्वक टेस्ट दीजिएगा। सभी लोग लास्ट में कुछ पॉइंट में बोलूँगा, सुन लेना, आपके बेस्ट के लिए बोलूँगा। ठीक है, सो बेस्ट ऑफ लक प्रशांत। परवीन चौधरी फ्रॉम बालदेव, 1919 स्टॉक्स, 30 एरर, 38 का स्पीड। 1961 स्टॉक्स, 10 एरर, 39 का स्पीड। 1939 स्टॉक्स, 12 एरर, 38 का स्पीड। परवीन चौधरी, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, आपने सारे टेस्ट को कवर किया और ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है बहुत बेहतरीन है। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। परवीन पटना, 1753 स्टॉक्स, 10 एरर, 35 का स्पीड। परवीन, किसी भी कीमत पे 1750 से नीचे का स्पीड नहीं आना चाहिए। ठीक है, ये आपको मैं बेस्ट सलाह दे रहा हूँ। किसी भी कीमत पे अगर ऐसा आया तो फिर बहुत मुश्किल है कि आप टाइपिंग क्वालिफाई कर पाएंगे, क्योंकि ये जो पैसेज था ये एग्जामिनेशन हॉल के स्टैंडर्ड का पैसेज है। अगर इस पैसेज में हम ओवरऑल पास नहीं कर पा रहे हैं तो फिर खतरे में हमें। ठीक है, तो ध्यान देना है, अपना बेस्ट का प्रयास करना। परवीन, बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी, आप में क्षमता है, आप एग्जाम निकाल लोगे। पहला कुमारी फ्रॉम विशाखापट्टनम, 1696 स्टॉक्स, 8 एरर,
कोशिश करिएगा, चांस बन सकता है। ओके, परफॉर्मेंस मतलब कि बॉर्डर लाइन पे आप हैं, अगर आप चाहिएगा तो रिजल्ट आपका होगा। 1715 स्टॉक से थोड़ा सा ताकत और लगा लीजिएगा। ये गारंटी तो मैं नहीं कर रहा हूँ कि होगा, ठीक है, पर ये क्षमता है कि आप निकाल सकते हैं, इसलिए अपना बेस्ट देने का प्रयास करना वहाँ एग्जामिनेशन हॉल में, तभी काम बनेगा। राजवीर अंजन सिंह फ्रॉम आरा, 2387 स्टॉक्स, 11 एरर, 47 का स्पीड बहुत बेहतरीन। 2356 स्टॉक्स, 21 एरर, 0 एक्चुअल, 47 का स्पीड बहुत बढ़िया है राजवीर, और परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी, आपका अच्छा रिजल्ट जाएगा, बहुत बढ़िया। राज सिंह राजपूत फ्रॉम करौली, राजस्थान, करौली से बहुत ही पुराना है, वहाँ का बहुत सारे स्टूडेंट एसएससी के दौरान थे और जिन्होंने अच्छा परफॉर्म भी दिया है और सभी लोग ज्वाइन भी कर चुके हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि आपका भी रिजल्ट अच्छा जाएगा और परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। 18 ईयर के साथ आपने 38 का स्पीड से कवर किया है, ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन है। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। राजू पुक्कला फ्रॉम हैदराबाद, 2029 स्टॉक्स, 10 ईयर, इग्नोरेबल 41, एक्चुअल ईयर 0, ओवरऑल नेट स्पीड 40। तो परफॉर्मेंस इज वेरी गुड एंड you crack your actual test in examination hall, so best of luck from RKC Raju Pukkala from Hyderabad। राकेश प्रियरंजन मुंगेर, 2795 स्टॉक्स, 24 ईयर, एक्चुअल ईयर 0, 55 का स्पीड, परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है राकेश प्रियरंजन, और ओवरऑल जो आपका परफॉर्मेंस आ रहा है वो देख के ही क्लियर है कि आपका एग्जामिनेशन हॉल में भी और अच्छा जाएगा। सो बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। रवि रंजन फ्रॉम गाजियाबाद, 1861 स्टॉक्स, 19 ईयर, इग्नोरेबल 37, एक्चुअल 0 और स्पीड 37 का। तो परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन है और बहुत अच्छा भी है। ओवरऑल आपने तीनों टेस्ट दिया है और एक टेस्ट भी दिए हैं, हाँ आपने सारा टेस्ट दिया है और सारे टेस्ट में आप पास हैं, इसलिए एग्जामिनेशन हॉल में भी आप पास करोगे। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। अपना बेस्ट देके निकलना और धैर्यपूर्वक दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। रॉयल सिद्धू फ्रॉम हापुर, 2432 स्टॉक्स, 3 ईयर, एक्चुअल ईयर 0, 48 का स्पीड। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम रॉयल सिद्धू हापुर। संजय कुमार हाजीपुर, 1931 स्टॉक, 35 ईयर, एक्चुअल ईयर 0, क्योंकि आपको डीआरडीओ ने उससे ज़्यादा रिबेट दिया है। परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है संजय, और आराम से हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। ओके, बेस्ट ऑफ लक। संजीव कुमार न्यू दिल्ली, 9901 टेस्ट आईडी में, 1874 स्टॉक्स, 15 ईयर, 37 की स्पीड। फिर आपने 1837 स्टॉक का टेस्ट दिया, 21 ईयर, 36 का स्पीड। परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। अपना बेस्ट ऑफ देना और धैर्यपूर्वक टेस्ट देना संजीव, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। अपना बेस्ट ऑफ लक का प्रयास करना है, अपना बेस्ट देकर निकलना। सदेव फ्रॉम गेलो, 2011 स्टॉक, 7 ईयर, इग्नोरेबल 40, एक्चुअल ईयर 0, ओवरऑल परफॉर्मेंस 40 नेट स्पीड है और डीआरडीओ टाइपिंग पास आपने कर भी लिया था कल के डेट में, और परफॉर्मेंस अच्छा है, आराम से हो जाएगा। शिवम कुमार फ्रॉम रांची, 1885 स्टॉक्स, 14 ईयर, एक्चुअल ईयर 0 और 37 की स्पीड से आपने टाइपिंग का कवर किया है। ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। आज भी आपने टेस्ट दिया था, उसमें भी 1848 स्टॉक्स थे, 8 ईयर था और एक्चुअल ईयर आपका 0 बना। तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, एकदम आराम से निकल जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। धैर्यपूर्वक टेस्ट देना, बस धैर्य कोई भी नहीं खोना। शुभम मौर्य फ्रॉम मऊ, 2000 स्टॉक्स, 40 का स्पीड, 1970 स्टॉक्स, 55 ईयर, फेल कर गए। तो ये मेरा आपको बेस्ट सलाह है, धैर्य मत खोना। आप में क्षमता है पर ईयर अगर ज़्यादा होगा तो दिक्कत होगी, ठीक है। शुभम मौर्य, ईयर को कंट्रोल करके चलना, किसी भी कीमत पे इतना ईयर ना हो जो कि मुझे डीआरडीओ ने रिबेट भी नहीं किया और मैं फंस जाऊंगा। तो अपना बेस्ट देकर निकलना, अपना बेस्ट का प्रयास करना, ठीक है शुभम। ओके, सोनू कुमार सिवान, 2123 स्टॉक्स, 17 ईयर, 42 का स्पीड। सोनू कुमार सिवान, 2007 स्टॉक्स, 10 ईयर, 40 का स्पीड। सोनू कुमार, 2067 स्टॉक्स, 9 ईयर, 41 का स्पीड। सोनू कुमार, 2143 स्टॉक्स, 15 ईयर, 43, एक्चुअल ईयर 0, 42 की स्पीड। तो मतलब परफॉर्मेंस इतना अच्छा है कि आराम से आपका एग्जामिनेशन हॉल में निकल जाएगा। धैर्यपूर्वक टेस्ट देना, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, अपना बेस्ट दे के निकलिएगा। ओके, सुनील फ्रॉम बरेली, 2307 स्टॉक्स, 30 ईयर, 46 का स्पीड। फिर आपने परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है सुनील,
और आपने अर्थ टेस्ट में एक ही टेस्ट दिया है। ओवरऑल परफॉर्मेंस वेरी फाइन है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, अपना बेस्ट दे के निकलना है। सो बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। अब आइए सुनील कुमार फ्रॉम चरकरी दादरी, 26 से 21 स्टॉक, 7 ईरर, एक्चुअल रेट 0, 52 का स्पीड, बहुत बेहतरीन है सुनील। और दूसरे टेस्ट में भी आपका 2810 स्टॉक्स था कल के डेट में, आपने 3 ईरर किया था, 56 का नेट स्पीड बना था। तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है और कोई रोकने वाला नहीं है, अपना बेस्ट दे के निकलना, अपना बेस्ट करना। ओके, बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। सुनील के बाद अब तनु फ्रॉम दिल्ली, 2533 स्टॉक्स, 10 ईरर, एक्चुअल ईरर 0, 50 का स्पीड। फिर आपने 2602 स्टॉक्स कवर किया, 9 ईरर, 52 का स्पीड। परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है और आपने सारे टेस्ट कवर किए हैं। और आज के डेट में भी आपका 2581 स्टॉक्स था, 2469 स्टॉक्स था, और ईरर भी आप बहुत मेंटेन करके चल रहे हैं, 6 और 9 का है, तो 51 का स्पीड से है। सो कोई दिक्कत नहीं होगा, धैर्यपूर्वक टेस्ट दीजिएगा, एकदम आराम से निकलेगा, कोई रोकने वाला नहीं है। जो आरकेसी में पास किया है स्पेशल टेस्ट में, कोई रोक भी नहीं सकता आपके रिजल्ट को। सो अपना बेस्ट दे के निकलना। तुषार कुमार फ्रॉम उत्तर प्रदेश आगरा, 2623 स्टॉक्स, 10 ईरर, ओवरऑल ईरर 0, 52 का स्पीड, 2753 स्टॉक्स, 5 ईरर, 55 का स्पीड, बहुत बेहतरीन, बहुत बढ़िया है तुषार। और 2552 स्टॉक्स, 2 ईरर, 51 का स्पीड। तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है बहुत ही बढ़िया है और बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस देके आप पहले भी टेस्ट दे रहे थे, अभी भी आपका जो परफॉर्मेंस है कोई रोकने वाला नहीं है, अपना धैर्यपूर्वक टेस्ट निकालना है और अपना बेस्ट दे के आना। ठीक है तुषार, ओके, बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। उमा शंकर फ्रॉम अलवर, 2562 स्टॉक्स, 13 ईरर, 51 का स्पीड, 2387 स्टॉक्स, 9 ईरर, 47 का स्पीड, 541 वर्ड आपने 917 टेस्ट में दिया, 44 का स्पीड। तो परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है और आपने आज के डेट में सारे टेस्ट किया है और ओवरऑल 50 से ऊपर का स्पीड चल रहा है। तो जो परफॉर्मेंस है कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, अपना बेस्ट दे के निकलना और धैर्यपूर्वक टेस्ट देना। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। विजेंद्र पांडे फ्रॉम मैकराना, 1659 स्टॉक्स, बहुत मुश्किल है भाई, 1681 स्टॉक्स, 22 ईरर, मतलब कि गारंटी नहीं है, होगा भी नहीं, पर ये आपको मेरा बेस्ट सलाह है कि पूरा ताकत लगा के मार्केट टेस्ट से निकलना। होना या ना होना वो बात का चीज़ है, कोशिश में कमी मत करना, ये सोच के मारना कि मेरा नहीं होगा, आप पूरा ताकत लगा के मार देना, जो होगा देखा जाएगा। ठीक है विजेंद्र, अपना पूरा ताकत लगा के टेस्ट दीजिए। विनोद मीना फ्रॉम जयपुर, 2170 स्टॉक, 6 ईरर, 43 का स्पीड। विनोद मीना, फिर आपने कल का टेस्ट दिया, आज का भी टेस्ट दिया है और सब में ओवरऑल आपका जो स्टॉक्स है 2200 के समथिंग चल रहा है और 42, 44, 40 के स्पीड से जो आपका परफॉर्मेंस है, आपका परफॉर्मेंस बेस्ट है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा और अपना बेस्ट दे के निकलिएगा। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। विशाल कुमार फ्रॉम बेगूसराय, 2028 स्टॉक्स, 38 ईरर, ईरर थोड़ा ज़्यादा है भाई, कंट्रोल करके चलना एग्जामिनेशन हॉल में ताकि आपका बेस्ट हो। ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। विशाल कुमार फ्रॉम बेगूसराय, 2004 स्टॉक्स, 5 ईरर, एक्चुअल में आपने क्या है कि इसमें ईरर ज़्यादा हुआ तो एक्चुअल ईरर में ईरर आ गया और 35 का स्पीड बना। फिर एक में आपका 2048 था, 23 ईरर, ओवरऑल ईरर 0, 40 का स्पीड बना। तो परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है। सो अपना बेस्ट दे के निकलना है। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। विशाल कुमार फ्रॉम सासाराम, 1772 स्टॉक्स, 22 ईरर, 35 का स्पीड। परफॉर्मेंस बढ़िया है, एकदम पास के पोजीशन में आए हुए हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, अपना बेस्ट दे के निकलना और धैर्यपूर्वक टेस्ट देना। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। ठीक है, तो आज के डेट में विशाल कुमार तक का रिजल्ट था और जो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि क्या मैं दिखा रहा हूँ वो देखिए विशाल, आप पे लास्ट में दिख रहा हूँ कि कोई भी लड़का 1750 स्टॉक से नीचे का कवर नहीं करेंगे। जिनका परफॉर्मेंस अच्छा है, जो 1775 मारते हैं, जो 1700 1800 मारते हैं, 1772 मारते हैं, 1743 नहीं आना चाहिए। ये आपको मैं बोल रहा हूँ कि 1750 से नीचे का तो कोई वैल्यू है ही नहीं। सो किसी भी कीमत पे ऐसा परफॉर्मेंस वहाँ नहीं निकलना चाहिए। ठीक है, ये एकदम ध्यान देना है विशाल, आपका यही बेस्ट आपके लिए काम करेगा जो 1775 यहाँ दिख रहा है। तो अब मैं आपको सभी को बस यही कहूँगा कि आपने जो तैयारी करना था आपने कर लिया, आपने जो टेस्ट देना था आपने कर लिया, आपने स्पेशल टेस्ट भी कवर किया। तो जो परफॉर्मेंस है उस परफॉर्मेंस के आधार पे यही मैं कहूँगा कि अपना बेस्ट दे के निकलना
एग्जामिनेशन हॉल में शुरुआत में अकबकाना नहीं है। स्टार्टिंग का 1-2 मिनट धैर्यपूर्वक देना, कीबोर्ड को डेमो के दौरान चेक कर लेना कौन सा की दब रहा है कौन सा नहीं। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है कीबोर्ड चेंज करवा लेना। अगर देखना कि चेंज नहीं हो रहा है, थोड़ी बहुत कीबोर्ड में परेशानी है, तो उस की को जब आप अगर बीच में दबाओगे वो सारा की काम करेगा। ये एकदम ध्यान देना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो की काम नहीं कर रहा है, कीबोर्ड चेंज नहीं कर रहे हैं, अगर वैसा बात है तो वो की का जो अगर प्रेस जो हम लोग करते हैं अगर बीच में दबा दोगे वो की काम करेगा। कहीं कोई दिक्कत नहीं है। कल के डेट में जो टेस्ट होंगे स्टूडेंट सब बताएंगे ही, उसको मैं आप लोगों को बताऊंगा और अपना बेस्ट दे के निकलना, बस यही आरकेसी से आप लोगों का एक आशा है। और इसी के साथ इस वीडियो को मैं एंड कर रहा हूँ। कोई भी क्वेरी है तो कमेंट में डालना, मैं उसका आपको जवाब दूंगा। और आज के डेट में जिनका कल टेस्ट है परसों है, एक दिन पहले टेस्ट को छोड़ देना, लगातार मारना नहीं। और कोई हैबिट मत क्रिएट करना। ये नहीं कि कोई सेंटर गए, कोई कैफे वगैरह मिला और ये दे धड़ाधड़ दे रहे रैपिंग नहीं। अब अपने आप को संभालिए, जितना आपने प्रैक्टिस करना था कर लिया, अब अपना बेस्ट देने का आपका समय है। एक दिन रेस्ट लेके अपना टेस्ट दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। बस यही आशा के साथ मैं आप लोग का अपना बस बेस्ट सलाह दे रहा था और दे भी दिया हूँ। और इसी के साथ इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी। आप सभी का टेस्ट अच्छा जाए, यही आरकेसी का कामना है। ओके, थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।